बंगोपसागर सृष्टि है आउ दुईटी भयंकर लघुचाप प्रभाव में राज्य में होगा जाऊँगी प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा जहाँकि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी कर सतर्क सूचना राज्य में यही सब जिला मानक होगा जाऊँगी प्रबल वर्षा सहित घड़घड़ी। तो जानी नियंतु कौन कौन जिले में प्रबल वर्षा होगा सहित घड़घड़ी होगा सहित किसी जिला को दि जाएगी येलो वार्निंग आउ किसी जिला को दि जाएगी सतर्क सूचना जमीक कि 6 तारिख पर्यंत राज्य में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही जहाँकि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान कि यही सब जिला मानक आज संध्याठारू आरंभ हो वर्षा। तो से केउं केउं जिला गुड़िक रही सहित दुईटी लघुचाप आसुथिबारु जहाँकि राज्य को अलर्ट रखा जायछि। गोटे लघुचाप जहाँकि आज संध्याठारू होबार जाउछि आउ गोटे लघुचाप केबेठारू आरंभ हो निश्चय जानी रखंतु। ए वीडियो को दर्शक वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु आपण मानकु जणा पड़िजो पाणीपागर पूरा ताजा अपडेट जहाँकि 6 तारिख पर्यंत राज्य में केउं केउं जिले में होबाक जाउछि प्रबल वर्षा। तो प्रथम लघुचाप जहाँकि सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल अनुगुल कटक खुर्दा नयागढ़ कंधमाल एसहित आपण मानकर गजपति गंजाम और रायगड़ा जिले में जहाँकि प्रबल वर्षा सहित बिजुली और घड़घड़ी संभावना रही जहाँकि चाषी भाई मानक बहुत बड़ खुशी खबर कि जहाँकि लघुचाप वर्षा पुणी थे आसी जाइए। एसहित यही लघुचाप वर्षा सहित मौसुमी आसबार बहुत बड़ संभावना रही। तो मौसुमी वर्षा केबेठारू हम निश्चय जानी नियंतु। एसहित 2 तारिख में कौन जिला को दि जाएगी येलो वार्निंग। तो जानी नियंतु सर्वप्रथम 2 तारिख में जहाँकि मालकानगिरी गजपति रायगड़ा कोरापुट बरगढ़ और बौद्ध प्रबल अति प्रबल मात्रा जहाँकि स्थान स्थान वर्षा होगा सहित घड़घड़ी संभावना रही। ये जहाँकि आसंता कालीर जहाँकि पाणीपागर अपडेट ता सहित 3 तारिख पाणीपागर अपडेट निश्चय जानी नियंतु। तो 3 तारिख में मालकानगिरी कोरापुट गंजाम बलांगीर देवगढ़ अनुगुल केन्दुझर और कंधमाल जिले में जहाँकि प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। यही जिला गुड़ी जहाँकि येलो वार्निंग रखा जाइए। यह सहित 3 रु पुणी आउ एक बड़ लघुचाप जहाँकि राज्य को माड़ी आसुची जो लघुचाप कि एबे जहाँकि दाना बांधुची उत्तर बंगोपसागर। तो सही लघुचाप पुणी थे 3 तारिख आरंभ हो 6 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षार संभावना रही। देखो आपण मैंने जब यही सब जिले में रही तो आपण जिले में एत पर्यंत वर्षा आरंभ होती कि निश्चय कमेंट जनातु। एसहित 4 तारिख पुणी थे आउ एक लघुचाप जहाँकि सृष्टि होती उत्तर बंगोपसागर ये सबुठारु बड़ कथा। ता सहित मौसुमी सक्रिय होबार संभावना रही प्रथम सप्ताह अगस्ट प्रथम सप्ताह शेष आड़ को आपण मौसुमी वर्षा जहाँकि देखा मिले। यहाँ दृष्टि रखी पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपाल पूर्व आकलन जहाँकि से जनइंट कि 4 रे लघुचाप पुणी थे सृष्टि होती जहाँकि 36 घंटा भितर पश्चिम दिगरे जहाँकि स्थलभाग आड़ को जहाँकि गति कर स्थलभाग आड़ को गति करने भितर ओडिशा छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र उपर जहाँकि यार प्रभाव में राज्य में जहाँकि 3 ରୁ 6 पर्यंत पुणी थे वर्षा होबार संभावना रही। ये सबुठारु बड़ खबर जहाँकि चाषी भाई मानक बहुत बड़ खुशी खबर। 5 रे सबुठारु अधिक वर्षा हो आभ्यंतरीण ओडिशा 3 और 6 अल्परू मध्यम धरणर वर्षा हो। एसहित 4 रे अधिकांश अंचल में मध्यम और गोटे 2टी स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। राज्य में 3 ରୁ 7 तारिख मध्य जहाँकि प्राय 120 मिलीमीटर वर्षा होबार संभावना रही। यही वर्षा बालेश्वर और भद्रक में जहाँकि उत्तर ओडिशा अपेक्षा कम वर्षा होबार संभावना रही। ये आंचलिक पाणीपाग केन्द्र ताजा अपडेट केमती लगला निश्चय कमेंट।